2:12 पे लिया है, 2 बजे चढ़े होंगे। शिवजी को जो पार्वती की शादी के बेटे को बनाते हैं, भूतों की बनाते रहते हो, भूतों की बारात। जितना देर बैठे उतना देर तुमको लगेगी बैठे जाए। बैग नीचे अबे भूल उसका रखे ना तो नीचे चढ़ा देना वहीं चढ़ा देना